Hello students, welcome back to our channel Gyan Manjri Online Education. I hope you all are fine and safe at home. Students, in our last lecture we had started our 7th unit from our main textbook Honeydew. Okay, so here we have the PDF. So 2 pages approximately we had completed in our last lecture. So from this paragraph we will resume our today's lecture. So in this unit, we talk about 2 different abled person. The person who gives interview and the person who will ask, means reporter. So these 2 abled persons are there, different kind of persons are there. Okay, so a lot of people seem to think that disabled people are chronically unhappy. I say it. I know that's not true myself. I often laughing inside. So here the person was asking to the person who is disabled, who is not able to speak anything, right? So the journalist is asking and the interviewer is giving the answers. So this both are disabled person. A lot of people seem to think bahut aise log hai jo aise sochte hai ki disabled people are chronically unhappy, ki jo ye disabled log hote hai wo unhappy rehte hai andar se, pehle se hi unhappy hote hai. Maine aisa bola, matlab ki jo interview le raha tha usne aisa bola. I know that's not true myself. Mujhe pata hai ye for me it's not true. Are you often laughing inside? Kya aap andar se khud ba khud haste ho kya? About 3 minutes later he respond, I find it amusing when people patronize me. So 3 minutes ke baad usne respond kiya, I find it amusing. मैं ऐसा अम्यूज लोग मुझे कर रहे हैं, ऐसा मैं फाइंड करता हूँ, मतलब लोग करते हैं मुझे ऐसा. पेट्रोनाइज मी, कि ऐसा लोग देखते देख के हंसते हैं और ये सब करते हैं, ऐसा बोलते वो उसने ऐसा रिस्पॉन्ड किया. एंड डू यू फाइंड इट अनोइंग व्हेन समवन लाइक मी कम्स एंड डिस्टर्ब्स यू इन योर वर्क? अगेन जो जर्नलिस्ट है वो पूछ रहा है, जो इंटरव्यूअर वो पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है कि एंड डू यू फाइंड इट अनोइंग, अगर मेरे जैसा कोई लोग आपको यहाँ पे आके ऐसा क्वेश्चंस पूछते हो तो ऐसा चिड़चिड़े हो जाते हो, अनोइंग हो जाते हो एकदम से, आपके काम में जो डिस्टर्ब होता है क्या ऐसा फील करते हो? द आंसर फ्लैश्ड यस, देन ही स्माइल्ड हिज वन वे स्माइल and I knew without being sentimental or silly that I was looking at one of the most beautiful in the world. So the answer was yes, means he was finding it very annoying and that work was disturbing in his work, so that was right for him. Then he smiled his one way, khud se wo smile karne laga, matlab ki wo sochte hi ऐसा सब कुछ सोचते ही वो स्माइल करने लगा. और मुझे पता था विदाउट बीइंग सेंटिमेंटल और सिली, ऐसा सेंटिमेंटल और सिली होने की कोई ज़रूरत नहीं थी, मतलब ऐसा नहीं होना था. दैट आई वॉज लुकिंग एट, मतलब कि मैं किसके सामने देख रहा हूँ. आई वॉज लुकिंग एट द मोस्ट ब्यूटिफुल मैन इन द वर्ल्ड, कि मैं वो पर्सन के सामने देख रहा हूँ कि जो ये दुनिया में सबसे खूबसूरत. Because he was smiling. A first glimpse of him is shocking because he's like a still photograph. As if all those pictures of him in magazines and newspapers have turned three-dimensional. तो three-dimensional मतलब उसका जो फोटो था वो जैसे दिख रहे थे वो कैसा था, like a photograph. A first glimpse of him is shocking. क्या shocking था? Because he is like a still photograph. वो अभी भी एक photograph के जैसे ही लग रहे थे. As if
ऑल दोज पिक्चर्स ऑफ हिम इन मैगजीन्स एंड न्यूज़ पेपर, जैसे कि मैगजीन्स और न्यूज़ पेपर्स में सारे उसके जो फोटोग्राफ्स छपते थे वैसे ही फोटोग्राफ्स उसके सामने ना खड़ा वैसा ही वो जो थे वो दिख रहे थे वैसे ही, और कैसा था वो, थ्री डायमेंशनल था। तो इट वॉज वेरी रेयर थिंग, यहाँ पे हम लोग देख भी सकते हैं कि कैसे थे वो। तो कौन थे वो लोग, स्टीफन हॉकिंग थे जो साइंटिस्ट थे और वो पैरालाइज से सफ़र भी हो रहे थे। यहाँ पे हम लोग थोड़ा पहले से देखते थे क्योंकि लास्ट लेक्चर में तो हमने किया था ये कवर। तो जो क्वेश्चन पूछ रहे थे वो क्या है, वो कौन थे, वो थे फिरदौस कांगा हु वॉज़ द राइटर एंड जर्नलिस्ट, ओके, जो मुंबई में रहते थे और काम भी करते थे। वो भी ब्रिटल बॉन्ड से पीड़ित थे, मतलब कि जन्म से ही उसके जो बॉन्ड्स थे वो ऐसे नहीं थे, इसलिए वो भी एक व्हीलचेयर में बैठते थे। और यहाँ पे जो साइंटिस्ट है जिसका इंटरव्यू लेने के लिए वो आ रहे थे वो भी पैरालाइज्ड थे, ओके। तो यहाँ पे हॉकिंग एंड कांगा, दिस बोथ कैरेक्टर्स आर देयर। सो न्यूज़पेपर्स हैव टर्न थ्री डायमेंशनल, मतलब एक तरह के देखते हैं तो वो सेंटिमेंटल लगते हैं, फिर वो हंसते भी है, तो हम लोग उसे किस तरह से, कौन से डायमेंशनल से देखे। सो ही वॉज लुकिंग लाइक अ थ्री डायमेंशनल। देन यू सी द हैड ट्विस्टेड साइडवेज इनटू अ स्लंप, द टॉर्सो श्रंक इनसाइड द पेल ब्लू शर्ट, द वेस्टेड लेग्स, यू लुक एट हिज आईज विच कैन स्पीक स्टिल एंड दे आर सेइंग समथिंग ह्यूज एंड अर्जेंट, इट्स हार्ड टू टेल व्हाट, But you are shaken because you have seen something you never thought could be seen. Now, how he was looking, that Hawking, वो कैसे लग रहे थे जैसे व्हीलचेयर में बैठे हुए। Then you see the head twisted sideways into a slump. फिर उसका जो हेड था, सिर था, वो ऐसा ट्विस्ट हो गया और एक साइड में मूव हो गया था। The torso, upper part of the body, तो जो उसका अपर पार्ट ऑफ द बॉडी था वो इनसाइड द पैल ब्लू शर्ट, मतलब कि उसका जो शर्ट था वहाँ पे थोड़ा सा झुक गया था। द वेस्टेड लेग्स, यू लुक एट हिज आईज विच कैन स्पीक स्टिल, अभी भी उसकी जो आँखें थी दे आर स्पीकिंग समथिंग एंड दे आर सेइंग समथिंग ह्यूज एंड अर्जेंट, सो दोज आईज वेर स्पीकिंग समथिंग ह्यूज एंड अर्जेंट, इट इज़ हार्ड टू टेल वॉट, पर इट वॉज डिफिकल्ट टू टेल दैट वॉट द आईज आर स्पीकिंग, बट यू आर शेकन बिकॉज यू हैव सीन समथिंग यू नेवर थॉट कुड बी सीन, पर आपने ऐसा कुछ देखा है कि पहले कभी इसके बारे में सोचा भी नहीं था कि आप देखेंगे, ऐसा अभी वो देख रहे थे, कांगा वो देख रहे थे। बिफोर यू लाइक अ lantern whose walls are worn so thin you glimpse only the light inside is a incandescent of man, the body almost irrelevant exists only like a case made of shadows, so that I, no believer in eternal souls, now know that this is what each of us is, everything else and accessory. Before you, like a lantern whose walls are worn so thin, you glimpse only the light inside. कि ऐसी वॉल की जिसके अंदर से लाइट होती है, is the incandescence of a man. Incandescence means inner glow of light. मतलब लोग होते हैं उसका जो internal beauty होता है, मतलब कि उसकी खूबसूरती बाहर से नहीं, पर जो वो हंसते हैं, जैसे वो रहते हैं, हाउ दे आर लिविंग, हाउ देयर लाइफस्टाइल इज, हाउ दे स्पीक टू अदर पीपल, दैट इज़ कॉल्ड द इनर ब्यूटी, हाउ द बिहेवियर फॉर द अदर्स। सो लाइक लैंथो हुज लाइट्स वॉन दैट
सो ही वॉज लाइक इनकैंडेंशियल ऑफ अ मैन, कि ऐसे ऐसा वो मैन था, ऐसा पर्सन था कि जिसका ग्लो है, जो ब्यूटी है, जो लाइट है, वो अंदर से है, इनर ब्यूटी है, इनर ग्लो है उसका, वो उसके फेस पर दिख रहा था. द बॉडी ऑलमोस्ट इररिलेवेंट एग्जिस्ट ओनली लाइक अ केस मेड ऑफ शेडोज, कि जैसे शेडो होते हैं उसी की तरह उसके फेस पर सब कुछ ऐसा दिख रहा था. सो दैट आई नो बिलीवर इन इटर्नल सॉल्स, कि कोई ऐसा इटर्नल सॉल्स में बिलीव नहीं करता था. नो दैट दिस इज वॉट ईच ऑफ अस इज, एवरीथिंग एल्स एंड एक्सेसरी मीन्स नॉट एसेंशियल बट एक्स्ट्रा दो डेकोरेटिव, मतलब एक्सेसरी मीन्स काइंड ऑफ डेकोरेटिव थिंग्स. सो नो दैट दिस इज वॉट ईच ऑफ अस इज, एवरीथिंग एल्स एंड एक्सेसरी, मतलब बाहर से जो कुछ डेकोरेशन करना था वो नहीं, वो अंदर से ही डेकोरेटेड है, खुद से ही है, माइंड से है. इफ़ ही इज़ नॉट डेकोरेटेड बाय फिजिकल बट ही इज़ डेकोरेटेड बाय मेंटली, मीन्स द वे ऑफ स्पीकिंग, द वे ऑफ लिविंग, इट वॉज टोटली वेरी ब्यूटिफुल. दैट वॉट डू यू थिंक इज़ द बेस्ट थिंग अबाउट बींग डिसएबल्ड, आई हैड आस्क्ड हिम अर्लियर, मैंने उसे पहले पूछा था कि आप क्या सोचते हो कि बींग डिसेबल होना, उसमें बहुत अच्छी बात क्या है, सबसे अच्छी बात क्या हो सकती है. आई डोंट थिंक देर इज़ एनी थिंग गुड अबाउट बींग डिसेबल्ड, मुझे नहीं लगता कि डिसेबल होने में कुछ अच्छी बात हो सकती है. आई थिंक आई सीड यू डू डिस्कवर हाउ मच काइंडनेस देर इज़ इन द वर्ल्ड. फिर मैंने क्या बोला, आई थिंक मुझे लगता है कि यू डू डिस्कवर, आपने जो डिस्कवर किया है हाउ मच काइंडनेस देर इज़ इन द वर्ल्ड, कि कैसे काइंडनेस ये सारे वर्ल्ड में कितनी है, वो आपने जो डिस्कवर किया है, मतलब कि आपने जो कुछ भी डिस्कवर किया है वो सब क्या है. यस ही सेड इट वॉज अ डिसएडवांटेज ऑफ हिज वॉइस सिंथेसियर that it could convey no inflection, no shades of tone, and I could not tell how enthusiastically he agreed with me. Means inflection means rise and fall of the voice in speaking. Yes, he said. तो फिर उसने क्या बोला? It was a disadvantage of his voice, synthesia. उसका जो voice की synthesia जो थी, उसका ये डिसएडवांटेज था कि इट कुड कन्वे नो इन्फ्लेक्शन, जो वॉइस में रोटेशन होता है वो हम लोग ऐसा फील नहीं कर सकते. दैट कुड कन्वे नो इन्फ्लेक्शन, कि वो कैसा बोल रहे हैं वो हम लोग ऐसा फील नहीं कर सकते. उसके बाद में शेड्स भी नहीं थे, टॉन्स भी नहीं थे. एंड आई कुड नॉट टेल हाउ इंथ्यूजियास्टिकली ही अग्रीड मी, और कितने परसेंटेज वो मेरे बात से अग्री थे वो भी मैं ऐसा बोल नहीं सकता. एवरी टाइम आई शिफ्टेड इन माई चेयर और टर्न माई रिस्ट टू वॉच द टाइम, और हर बार मैं अपनी चेयर घुमाता था और मेरी रिस्ट वॉच में टाइम देखने के लिए देख रहा था. आई वॉन्टेड टू मेक एवरी वन ऑफ अवर 30 minutes काउंट. आई फेल्ट अ ह्यूज रिलीफ एंड acceleration in the possibilities of my body, how little it mattered then that I would never walk or even stand. जब मैं मेरी घड़ी में भी देख रहा था, I was counting the time because he had just 30 minutes to talk. I wanted to make every one of our 30 minutes count. मैं मेरी हर 30 minutes count करना चाहता था. I felt a huge relief. मुझे ऐसा बहुत अच्छा relief feel हुआ. And acceleration भी feel हुआ कि कुछ possibilities है मेरी body में. How little it matter than that would never walk. ऐसी body की जो कभी चल भी नहीं सकती. Because he was also paralyzed. I would never walk or even stand. कि कभी वो चल भी नहीं सकने वाला और कभी खड़ा भी नहीं हो सकता. I
told him how he had been an inspiration beyond clink for me and surely for others. Did that thought help him? फिर क्या बोला कि जैसे वो भी they both were paralyzed. So here that he told him. What did he told? तो वो उसे क्या बताना चाहता था, ऐसा सब कुछ बताना चाहता था कि उसकी लाइफ में वो कैसा इंस्पिरेशन है. बिकॉज दैट फिरदोस कांगा वो भी एक पैरालाइज था, तो वो उसे बताना चाहता था. आई टोल्ड हिम हाउ ही हैड बीन एन इंस्पिरेशन बियॉन्ड क्लिंग फॉर्म. मतलब कि यहाँ पे क्लिंग जो है वो फ्रेज और आइडिया है कि जो ज़्यादातर उसके कोई मीनिंग में लूज करने के बाद में हम लोग यूज़ करते हैं. फ्रेज और आइडिया यूज्ड सो ऑफन दैट इट लूजेस इट्स मीनिंग. बियॉन्ग फॉर मी मतलब कि वो सब मेरे लिए कितना इंस्पिरेशन थे मेरी लाइफ में. बिकॉज आई वॉज ऑल्सो पैरालाइज्ड एंड अदर फॉर अदर्स टू. मतलब कि सिर्फ मेरे लिए वो इंस्पिरेशन नहीं है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिसके लिए ये एक इंस्पिरेशन है. ये जो स्टीफन हॉकिंग जो है वो सबके लिए इंस्पिरेशन है. डिड दैट थॉट हेल्प मी. क्या ये जो थॉट है वो उसे हेल्प कर सकता है, क्या हेल्प कर रहा है? नो ही से एंड आई थॉट हाउ फुलिश आई वॉज टू आस्क व्हेन योर बॉडी इज अ क्लॉस्ट्रोफोबिक रूम एंड द वॉल्स आर ग्रोइंग नैरोवर डे बाय डे. डजंट डू मच गुड टू नो दैट there are people outside smiling with admiration to see you breathing still. usne na bola, Hawking ne na bola. he said no and I thought how foolish I was to ask. main kaisa foolish hu aisa question puchne mein. when your body is a claustrophobic means very small and suffocating. ki uska jo body jo hai wo kaisa hai, chhota aur suffocating hai. कि जैसे कि ऐसे रूम में वो बंद है एंड द वॉल्स आर ग्रोइंग नैरो और डे बाय डे. और जो दीवाले है रूम की वो धीरे धीरे नज़दीक आ रही है, ऐसा सब कुछ फील हो रहा है वो रूम में. ऐसा मतलब कि वो जो पैरालाइज्ड एक चेयर में ऐसे रहते हैं तो उसे क्या फील होता है, तो वो यहाँ पे डिस्क्राइब किया है. इट डजंट डू मच गुड टू नो दैट देर आर पीपल. वहाँ पे कोई ऐसे लोग हैं, मतलब कि सोसाइटी में ऐसे कई लोग हैं बाहर कि जो अपने एडमायरेशन के लिए स्माइल कर रहे हैं और अभी भी वो ब्रीथ भी कर रहे हैं. इज देयर एनी एडवाइस यू कैन गिव डिसेबल पीपल समथिंग दैट माइट हेल्प मेक लाइफ बेटर. क्या आप ऐसे डिसेबल लोगों को कुछ एडवाइस देना चाहते हो कि जो उसे आगे उसकी लाइफ बेटर कर सके? सो यहाँ पे क्या बोल रहा है वो हॉकिंग. दे शुड कंसंट्रेट ऑन व्हाट दे आर गुड एट. आई थिंक थिंग्स लाइक द डिसेबल्ड ओलंपिक्स आर अ वेस्ट ऑफ टाइम. दे शुड कंसंट्रेट ऑन व्हाट दे आर गुड एट. डिसेबल्ड लोगों को वहाँ पे कंसंट्रेट करना चाहिए कि जो टॉपिक में जो बात में वो बहुत ही अच्छे हो, वो बात में वो टॉपिक में मतलब वो स्किल में उसे कंसंट्रेट करना चाहिए. आई थिंक मुझे लगता है थिंग्स आर द डिसेबल्ड ओलंपिक्स आर वेस्ट ऑफ टाइम. जो डिसेबल्ड ओलंपिक्स जो है वो एक वेस्ट ऑफ टाइम है उसके अकॉर्डिंग. आई नो व्हाट यू मीन. आई रिमेंबर द ईयर्स आई हैड स्पेंट ट्राइंग टू प्ले अ स्पैनिश गिटार कंसिडरेबली लार्जर देन आई वॉज एंड हाउ ग्लीफुली आई हैड अनस्टेटन इट one night. means gleefully means very happily. I know what you mean. मुझे पता है क्या कहना चाहते हो. I remember the years I had spent trying to play a Spanish guitar considerably larger than I was. कि ऐसा गिटार जो मतलब स्पेनिश गिटार वो ट्राई करना चाहते थे, प्ले करना चाहते थे, वो खुद से भी बड़ा था वो गिटार. वो ऐसे years मतलब पहले वो प्ले करते थे. यहाँ पे जो कांगा था उसके बारे में बात कर की गई है. एंड हाउ ग्लीफुली आई हैड अनस्ट्रेटन इट वन नाइट. कि कैसा वो आई वॉज़ वेरी हैप्पी टू बाई
प्ले दैट पियानो दैट गिटार सॉरी दैट स्पैनिश गिटार द हाफ आवर वॉज अप आई थिंक आई हैव अनॉयड यू इनफ आई सेड ग्रूमिंग थैंक यू फॉर डॉट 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 थैंक यू फॉर गिविंग योर प्रीशियस टाइम एंड ऑल द थिंग्स ही थैंक्ड टू हॉकिंग. तो अभी ये सारे क्वेश्चन पूछ के उसका जो हाफ आवर था वो एंड हो गया था. फिर उसने बोला आई थिंक आई हैव अनॉयड यू इनफ मुझे लगता है कि मैंने आपको बहुत ऐसा परेशान किया है. थैंक यू फॉर दिस एंड दिस ऑल द थिंग्स स्टे आई वेटेड. फिर उसने क्या बोला कि रहो कोई बात नहीं हैव सम टी आई कैन शो यू द गार्डन. तो उसने क्या बोला कि यहाँ पे ठहरो और थोड़ी चाय लो मैं आपको मेरे गार्डन पे दिखा सकता हूँ. आई कैन शो यू द गार्डन. द गार्डन वॉज एज बिग एज अ पार्क. जैसे पार्क बड़ा होता है वैसा ही गार्डन उसका बहुत ही बड़ा था. बट स्टीफन हॉकिंग कवर्ड एवरी इंच रबलिंग अलॉन्ग इन हिज मोटोराइज व्हील चेयर वाइल आई डॉग टू कीप आउट ऑफ द वे. वी कुडंट टॉक वेरी मच द सन मेड हिम silent the letters on his screen disappearing in the glare. So they were just wandering here and there in the garden. Hawking was showing his garden and his garden and that garden covered every inch rumbling along in his motorized wheelchair while this kanga he was docked to keep out of the way. So they were not talking too much during they were visiting that garden. We couldn't talk very much. हमने बहुत बातें नहीं की. The sun made him silent. जो sun था वो उसे silent बना रहा था. मतलब कि ऐसा sun का जो light आ रही थी sunlight थी it was maybe it was very bright that's why. The letters on his screen. तो उसके wheelchair में जो screen show कर रही थी वो दिखाई भी नहीं दे रही थी वो लाइट में. एंड अवर लेटर वी वेर रेडी टू लीव. और उसके बाद घंटा बीत गया और इसके बाद वी वेर रेडी टू लीव. फिर हम लोग रेडी थे लीव करने के लिए. मतलब कि अब हम लोग अलग हो रहे थे. आई डिडंट नो व्हाट टू डू. मुझे नहीं पता था कि क्या करना था. आई कुड नॉट किस हिम और क्राई. आई टच्ड हिज शोल्डर एंड विल्ड out into the summer evening. I looked back and I knew he was waving, though he was not. Watching him, an embodiment of my bravest self, the one I was moving towards, the one I had believed in for so many years, alone, I knew that my journey was over for now. Now, an hour later, they were ready to leave. He didn't know what to do. रड़ना है या फिर उसे किस करना है उसे नहीं खुद को नहीं पता था. I touched his shoulder. तो यहाँ पे कांगा ने हॉकिंग के shoulders को टच किया and willed out into the summer evening. I looked back. फिर मैंने पीछे देखा. I knew he was waving. दो ही वॉज नॉट. वो वैव नहीं कर रहा था पर इट वॉज हिज इमेजिनेशन बिकॉज दैट हॉकिंग वॉज नॉट एबल टू वैव इवन. सो दैट्स वाई ही वॉज जस्ट इमेजिन दैट ही वॉज वैविंग. जैसे हम लोग किसी को जाते वक्त बाय करते हैं तो यहाँ पे कांगा भी इमेजिन कर रहा था कि हॉकिंग उसे बाय कर रहा था. लाइक दैट वॉचिंग हिम उसे देख रहा था. एंड एम्बॉडीमेंट ऑफ माई ब्रेवेस्ट सेल्फ खुद को ब्रेवेस्ट सेल्फ भी बोल रहे हैं यहाँ पे कांगा. The one I was moving towards, the one I had believed, कि जहाँ से वो मूव कर रहा था जिसके पास से वो मूव कर रहा था जा रहा था वो कौन था. The one I had believed, कि जिसको मैं बहुत ही जिसपे मैं बहुत ही बिलीव करता था इन फॉर सो मैनी ईयर्स. बहुत ऐसे साल से ऐसा जो पर्सन था कि जिसपे मैं बहुत ही भरोसा करता था. मतलब कि वो भी एक पैरालाइज था मैं भी एक ऐसा पैरालाइज था. तो वो पर्सन के साथ उसने डेढ़ घंटा स्पेंड किया
कि जिस पे मैं बहुत ही बिलीव कर रहा था, अ काइंड ऑफ इंस्पिरेशन फॉर हिम ही वॉज अलोन. आई न्यू दैट माई जर्नी वॉज ओवर, क्योंकि उसका जो गोल था टू टॉक विथ हिम इट वॉज नाउ कम्प्लीटेड. सो दैट्स वाई मे बी इट वॉज हिज बिगेस्ट अचीवमेंट दैट ही हैड टॉक विथ हिम विथ मिस्टर हॉकिंग. आई न्यू दैट माई जर्नी वॉज ओवर फॉर नाउ. अभी मतलब कि अभी तक की जो उसकी सफ़र थी और आज उसने एज अ जर्नलिस्ट उससे बात पूछी, वो सब तो ठीक थी. एज अ जर्नलिस्ट ही आस्क सो मैनी क्वेश्चन, बट एज अ डिसेबल्ड पर्सन ही आस्क द क्वेश्चन. सो फॉर हिम इट वॉज वेरी सेटिस्फैक्ट्री. क्वेश्चंस वेर देयर, आंसर्स वेर देयर. सो फॉर नाउ इट वॉज हिज जर्नी एंड विच वॉज ओवर फॉर नाउ. तभी तक के लिए उसकी जो जर्नी थी वो अब पूरी हो गई है. इट वॉज बाई फिरदोस कांगा फ्रॉम हैवन ऑन विल्स. विल्स में ही हैवन है बिकॉज ही वॉज पैरालाइज. दैट्स वाई ही हैड रिटन दिस बुक एंड ही हैड इन्वॉल्व सो मैनी टॉपिक्स. सो स्टूडेंट्स, हियर वी आर गोइंग टू एंड अप आवर टुडेज लेक्चर. इन योर होमवर्क द रिमेनिंग क्वेश्चंस यू हैव टू राइट डाउन इन योर नोटबुक. ओके, क्वेश्चन नंबर 226, 8, 9, 10, दैट इज़ योर होमवर्क दैट यू हैव टू राइट डाउन इन योर नोटबुक एंड सेंड इट टू मी एज योर होमवर्क. एंड स्टूडेंट्स, इफ यू फाइंड एनी डिफिकल्टीज रिगार्डिंग दिस, यू आर फ्री टू आस्क मी. ओके, बाय एवरीवन एंड हैव अ नाइस डे.